हेलो गाइस, वेलकम माय यूट्यूब चैनल एसएससी विद वीरो। तो आप सब अच्छे होंगे। तो आप लोगों को जो बता दें कि आपकी जो एग्ज़ाम टाइपिंग है उसके लिए सबसे अच्छा प्लेटफॉर्म जो रियल एग्ज़ाम इंटरफेस हो या फिर कुछ और अपडेट जो मॉक के अंदर प्रोवाइड किया जाता है टाइपिंग टेस्ट से पहले, वो सबसे फास्ट अपडेट, फ़ॉन्ट साइज, स्क्रॉल बार और इसके अलावा एग्ज़ाम होल एनवायरनमेंट जो प्रोवाइड किया जाता है, तो उसके लिए सबसे अच्छे जो आपको प्लेटफॉर्म है वो बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे हम मेजर टाइपिंग टेस्ट ये सर्च करना है। इसके बाद में यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोग, ये अकाउंट मेरा है तो आप लोग भी अपना अकाउंट बना सकते हो उसके ऊपर। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसा एग्ज़ाम के अंदर इंटरफेस आता है, यहाँ चेक कर सकते हो किस किस एग्ज़ाम का टाइपिंग स्किल जो आपको प्रोवाइड किया जा रहा है इस साइट के ऊपर। यहाँ से आप चेक कर सकते हो CHSL, CGL और इसके अलावा NTPC हो या फिर DSSB हो, LDC, हिंदी इंग्लिश दोनों, राजस्थान LDC, बिहार, KVS, MRS, दिल्ली हाई कोर्ट, MP, पटना। इस प्रकार से इतने सभी डिफरेंट एग्ज़ाम के टाइपिंग स्किल्स के ऊपर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। और इसके अलावा यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि इंटरफेस को, यहाँ पे आपको 3 टेस्ट फ्री मिलेंगे, उसके बाद में आपको पेड लेना पड़ेगा। तो आप पहले चेक कर सकते हैं कि भाई कैसा है, क्या आपको अच्छा लगे, उसी के बाद आपको लेना है। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो ये क्या है, फुल इंटरफेस है, लेकिन आपके जो एग्ज़ाम में आता है उसको आप यहाँ से जाके इसको ऐसे कर सकते हो। ये आपका रियल इंटरफेस हो गया CHSL, SSC, CGL वगैरह का। और यही NTPC में आता है, वही आपको यहाँ से लेटर का फ़ॉन्ट साइज़ इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग में जाके आप फ़ॉन्ट साइज़ या फिर स्टाइल चेंज कर सकते हैं। और इसके अलावा आप यहाँ पे इसको डार्क मोड में भी दे सकते हो और इसमें भी दे सकते हो। और जो आपको वहाँ पे एनवायरनमेंट मिलता है उसी के अकॉर्डिंग आपको टाइपिंग करना है। तो आप यहाँ से साउंड को ऐसे ऑफ कर सकते हो, ऐसा आवाज़ आएगा, इसके साथ आप टाइपिंग कर सकते हो। तो आप सभी को ये तो हो गया SSC का। तो इसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे NTPC का, जिसमें बैक स्पेस नॉट अलाउ होता है। इसके अंदर भी आप चेक कर सकते हो, वही है इंटरफेस। तो आप जिनका भी अभी ग्रेजुएशन में जो टाइपिंग स्किल होगा 27 सितंबर को, तो वो अभी से अपना कर सकते हो घर पे बैठ के पर्सनल कंप्यूटर पे। और इसके अलावा जो CHSL, CGL वाले हैं वो वीकली में 1 या 2 टेस्ट अभी से लगाते रहो, तो उससे स्किल आपका अच्छा रहेगा, घर बैठे आप अच्छा सीख सकते हो। और फिर यहाँ पे लाइव टेस्ट रहेंगे 3 डेली के, जो भी एग्ज़ाम का स्किल रहता है उसका यहाँ पे आपको लाइव मिलेगा। और इसके अलावा यहाँ जाके आप यहाँ पे आप प्रीमियम वैल्यू देख सकते हो, जैसे 3 रुपये में 7 डेज का, 5 रुपये में 14 डेज का और 10 रुपये में 30 डेज का। ये कोई ज़्यादा नहीं है, इतना तो हम खर्च कर सकते हैं। तो आपको इतना लो प्राइस में आपको इतना अच्छा इंटरफेस मिलेगा। और इसके अलावा सबसे फास्ट जो इसको अपडेट किया है वो हमने देखा है DSSB के टाइम। पहले पेज 2 स्क्रीन होता था, इसमें दोनों ही आपको प्रोवाइड किया जाएगा, PDF भी है जिसके अंदर पेज से टाइपिंग किया जाता है। तो हमने यहाँ जाके आप अपना हिस्ट्री देख सकते हो पीछे का, कि आपने का कितना WPM रहा है किस डेट को। तो एक कुछ जो डाउन है इसके अंदर, वो मेरा किसी और ने लॉगिन करके टाइपिंग किया हुआ है। और ये 40 प्लस है सारा, 39 ये सब मेरा है।
अच्छी एक्यूरेसी है, जितने भी दिख रही है ये मेरी टाइपिंग है। तो आप भी अपना ऐसे चेक कर सकते हो पिछला डाटा कि कब कहाँ से हमने भी यहाँ से शुरुआत किया था, तो तब इतनी आई थी, फिर धीरे धीरे आप चेक कर सकते हो कि इम्प्रूवमेंट मिला है। तो फिर आगे धीरे धीरे करते बढ़ते गए, क्योंकि इसका जो पैसेज है बहुत हार्ड दे रखा था, लेकिन जैसे अब मॉक टेस्ट आया उसका तो उसको तुरंत अपडेट कर दिया। तो इस प्रकार से आप भी चेक कर सकते हो। तो जिनका भी टाइपिंग है तो वो लोग इस साइट को आप प्रिफेर कर सकते हो। वैसे तो और भी साइट है, लेकिन सबसे अच्छा साइट मुझे लगा, मैंने DSSP का इसी से किया था सारा, तो बहुत हेल्पफुल मिला है। और अगर कोई इशू हो तो आप पूछ सकते हो हमसे। सर थैंक यू। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।